अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह चिकन शॉर्मा हमारा बहुत ही ज़बरदस्त बना है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही मज़े का बनता है। तो इन दिनों वैसे भी बारिशें हो रही हैं तो ऐसी मज़े मज़े की चीज़ें खाने को जी चाहता है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे चिकन शॉर्मा। बहुत ही मज़े का बनता है और बहुत ही आसान है ये रेसिपी। तो रेसिपी को हम फॉलो करते हैं। सबसे पहले हम ले रहे हैं यहाँ पे चिकन बोनलेस 500 ग्राम, यानी आधा किलो चिकन हम ले रहे हैं बोनलेस। तो रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकन को लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल सकें। तो रेसिपी को फटाफट से शुरू करते हैं। हमने बोनलेस लिया है 500 ग्राम, तो इसके हम स्लाइसेस बना लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चिकन के पीस हैं तो हम इसको स्लाइस में काटेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐसे जैसे जैसे हम नीचे जाते जाएंगे हमारा स्लाइस जो है वो बड़ा होता जाएगा। ऐसे तो हमारा चिकन जो है वो कट गया है। तो अब हम उसको मैरिनेट करेंगे और मैरिनेट के लिए हमें मसाला जात की ज़रूरत होगी। तो हमने एक बॉल लिया है, उसमें हम डालेंगे आधा कप दही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें डालेंगे हाफ़ टी स्पून नमक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफ़ टी स्पून सुरख मिर्च, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून ब्लैक पेपर पाउडर, हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून लहसुन पाउडर, हाफ़ टी स्पून आमचूर, एक अदर लेमन का रस। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसमें हम चिकन को डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छे से मिक्स करेंगे। हमारा चिकन जो है वो को मसाला जात सारे लग गए हैं, तो उसको अब हम मैरिनेट करेंगे और मैरिनेशन के लिए हमें आधा घंटा चाहिए। आधा घंटा हम इसको फ्रिज में रख देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चिकन मैरिनेशन के लिए रख दिया है, तो अब हम डो तैयार कर लेंगे। तो हमने बाउल लिया है, इसमें डालेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 2 कप आटा, जो कि चक्की का आटा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 कप हम डालेंगे मैदा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफ़ टी स्पून नमक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफ़ टी स्पून बेकिंग सोडा और 1 टीस्पून ईस्ट, यानी खमीर है और ये तैयार शुदा खमीर है, एक्टिव शुदा है। अच्छे से मिक्स करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सीधे हाथ पे चोट लगी हुई है, इस वजह से मैं इसको उल्टे हाथ से गूंदूंगा। हमने पानी लिया है, नीम गर्म पानी, वो इसमें ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और गूंदते जाएंगे। अब इसमें 3 खाने के चम्मच कुकिंग ऑयल डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और अच्छी तरह से गूंद देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह आटा जो है वो हमारा गूंद गया, यानी डो हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। तो अब इसे कवर करके आधे घंटे के लिए साइड पे रख देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चिकन जो है वो हमारा मैरिनेट हो गया है। तो अब हम चिकन को फ्राई कर लेंगे। तो उसके लिए हमें 2 खाने के चम्मच कुकिंग ऑयल चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑयल हमारा गर्म हो गया, तो इसमें हम चिकन पीसेस डाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
अल्हम्दुलिल्लाह चिकन के पीसेस अच्छे से फ्राई हो गए हैं, ये रेड होना शुरू हो गए हैं, ये देखें। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो इसी तरह से हम सारे पीसेस जो हैं वो फ्राई कर लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह चिकन हमारा फ्राई हो गया है, तो अब हम इसे काट लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरह से पीसेस इसके काट लेंगे। पैन फिर से चूल्हे पे चढ़ा दिया है। अब इसमें 1 खाने का चम्मच कुकिंग ऑयल डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और कटा हुआ चिकन इसमें डाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें डालेंगे 1 खाने का चम्मच सोया सॉस और 1 खाने का चम्मच चिली सॉस। मिक्स करेंगे। हाफ टी स्पून इसमें नमक शामिल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा चिकन जो है वो रेडी हो गया है। अब इसे नीचे उतार लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे डो को यानी आटे को तकरीबन 40 मिनट हो गए हैं। तो अब हम पेड़े बना लेंगे और रोटी बनाएंगे, यानी चिकन शवारमे की ब्रेड बनाएंगे। माशाल्लाह आटा माशाल्लाह कितना प्यारा बन गया डो हमारा। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और इसके हिस्से कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पेड़े हमारे बड़े हैं तो इनको और मज़ीद छोटा कर लेंगे। अब हम रोटी बना लेंगे, यानी हम ब्रेड बना लेंगे। खुशका लगाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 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 तो अब हम सॉस बना लेंगे। तो उसके लिए मैं मस्टर्ड पेस्ट ले रहा हूँ। मस्टर्ड पेस्ट अगर आपको मार्केट से मिलता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं मिलता तो आप घर पे बना सकते हैं। इसकी वीडियो जो है वो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से आप लिंक लेके ये मस्टर्ड पेस्ट वहाँ से बना सकते हैं। और हाल ही में मैंने मायोनीज़ बनाई है, तो उसकी रेसिपी भी आप ले सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मायोनीज़ मैं ले रहा हूँ यहाँ पे, और मस्टर्ड पेस्ट ले रहा हूँ, और चिली सॉस ले रहा हूँ। तो मैं यहाँ पे एक बॉल लूँगा और इसमें 1 टीस्पून मस्टर्ड पेस्ट डालूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 5 खाने के चम्मच जो है वो मैं यहाँ पे मायोनीज़ लूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और 2 खाने के चम्मच मैं इसमें चिली सॉस डालूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। पेस्ट हमारा जो है वो बिल्कुल तैयार हो गया है। तो अब हम इसे एक कोन में भर लेंगे। आप कोन में भर सकते हैं या केचप की बोतल में भर सकते हैं। अब ब्रेड पे सॉस लगाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छी तरह से फैला देंगे। ऊपर चिकन डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
प्याज, खीरा और बंद गोभी ब्रीक ब्रीक मैंने काट लिया है, तो इस पे डालेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बिल्कुल बारीक बारीक काटने हैं। ऊपर जो सॉस हमने बनाई है वो डालेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसको रोल कर लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, चिकन शॉर्मा हमारा बहुत ही ज़बरदस्त बना है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही मज़े का बनता है। तो इन दिनों वैसे भी बारिशें हो रही हैं, तो ऐसी मज़े मज़े की चीज़ें खाने को जी चाहता है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो आप लाइक कर सकते हैं, कॉमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार कर सकते हैं और अपने दोस्तों और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर कर सकते हैं। तो इसी दुआ के साथ मुदस्सिर सिद्दीक को इजाज़त दीजिए। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और मज़े मज़े के शॉर्मे बना बना के खाते रहें। अल्लाह हाफिज।